हेलो गाइस, तो जब आपके घर में कभी दाल बच जाए तो आप उसका नया रेसिपी बना सकते हो। उसके लिए आपको पतली सी साबूदाना लेना है, उसे अच्छे से धोकर दाल में डाल देना है। दाल में डालने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, उसमें पानी ऐड करना है ताकि आपका साबूदाना अच्छे से पक सके। उसके बाद आपको स्वाद अनुसार नमक डालना है। देन आप अपने दाल को चला लीजिए अच्छे से, फिर आप गैस को धीमी आंच कर दीजिए ताकि आपका साबूदाना अच्छे से पक सके। देन आपका कलर जब ऐसा आ जाए तो आप समझ जाओ कि आपका साबूदाना पककर रेडी हो चुका है। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग माय